दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये है सुपर स्प्लेंडर बाइक और ये है हीरो कंपनी की BS6 मॉडल। और ये बिल्कुल न्यू मॉडल है, न्यू वर्जन है। और मैं आपको बताने वाला हूँ इसके इंजन के साउंड के बारे में कि इसके इंजन से साउंड आ रहा है। और यहाँ से अगर बाइक को स्टार्ट करके फिर बंद करते हैं थोड़ी देर में, तो इस साइलेंसर से भी थोड़ा पट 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 जैसे आवाज़ आता है। देखिए, तो ये जो अक्सर आवाज़ आने लगी है दोस्तों, BS6 में कई बाइकों में इस तरह की आवाज़ आने लगी है। तो ये जो आवाज़ आती है यहाँ पे जो साइलेंसर का ये जो दिया हुआ है इस जगह कैटालिटिक कन्वर्टर, इसके अंदर जो जालियाँ होती है जो कन्वर्ट किया जाता है एयर को यहाँ से कन्वर्ट किया जाता है, कुछ बदलाव किया जाता है, उसके जो पोल्यूशन होता है उसको कंट्रोल करने में ये मदद करता है। तो यहाँ पे जो जालियाँ लगी हुई होती है वही चीज़ें जब गर्म हो जाता है, हीट हो जाता है, लाल होने के बाद तो वो चीज़ें पपड़ी जैसे वहाँ से थोड़ा आवाज़ करने लगता है। ये इस जगह जितना भी हिस्सा है दोस्तों, यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा गर्म होता है, पूरा लाल हो जाता है अंदर में, इसीलिए आवाज़ करने लगती है। तो इससे हमें कोई नुकसान नहीं। बाकी मैं आपको बताने वाला हूँ इंजन के साउंड के विषय में। अगर इंजन को हम स्टार्ट करते हैं तो इंजन में एक साउंड हमें नज़र आता है। जिस तरीके से टाइमिंग चेन आवाज़ करती है उसी तरीके से इसके अंदर आवाज़ कर रही है। मैं बाइक को स्टार्ट करता हूँ। मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में ये भी कि आपके लिए ये बाइक सही है या नहीं है। देखिए, मैंने बाइक को स्टार्ट किया। एक बात है दोस्तों कि मैं बाइक को बंद करके जैसे स्टार्ट करता हूँ तो कुछ सेकंड के लिए तो ये आवाज़ नहीं करती है, फिर शुरू हो जाती है। देखना, अभी तो बराबर आवाज़ कर रहा है। जब मैं बाइक को बंद करूँगा कुछ देर के लिए और फिर स्टार्ट करूँगा तो कम से कम 5 सेकंड के लिए या 10 सेकंड के लिए आवाज़ बंद हो जाती है और फिर ये आवाज़ करने लगता है। तो ये आवाज़ हमें इस तरीके से नज़र आता है जैसे कि कोई इसका जो टेंशनर होता है ये काम नहीं कर रहा हो या फिर टाइमिंग चेन इसका लूज हो गया हो, इस तरह का आवाज़ कर रहा है। हालांकि ये आवाज़ सभी बाइक्स में आवाज़ नहीं आती है, किसी बाइक में इस तरीके से आवाज़ आ रही है। तो ये बाइक जो निकाला है इन्होंने, अभी ये फर्स्ट सर्विसिंग होना बाकी है। देखिए, 727 किलोमीटर चली है ये, इन्होंने अभी फर्स्ट सर्विस भी नहीं किया है। तो मैंने कहा कि ये आवाज़ तो हमारे ख्याल से टाइमिंग चेन जैसी आवाज़ है, तो इसको एक बार आप क्लेम कीजिए। हो सकता है कि शोरूम वाले इसको खोल कर कुछ देखेंगे, कुछ गड़बड़ी हो, टाइमिंग चेन ख़राब तो नहीं हो सकता, इसका एडजस्टर ख़राब हो। मैं इसमें कोई भी छेड़छाड़ नहीं करूँगा, अभी आप सर्विस में ले जाइए, बेहतर यही रहेगा। तो ये दोस्तों इंजन का ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है हमारे हिसाब से। इंजन जिस तरीके से इस बार बनाई गई है सुपर स्प्लेंडर ग्लैमर, मैंने ग्लैमर बाइक भी चलाकर देखा, ग्लैमर बाइक का भी साउंड मैंने सुना, बहुत ही अच्छा साउंड लगा। और चलाते समय भी इंजन का साउंड पता नहीं चलता है, लेकिन इसका कुछ ज़्यादा ही हमें पता चल रहा है। तो गाइस, अगर इस बाइक को लेना चाहते हैं तो बेधड़क बेझिझक आप होकर ले लीजिए। इस बाइक को बिल्कुल आप ख़रीद सकते हैं, परचेस कर सकते हैं। हम तो हर बाइक से अच्छा मानते हैं BS6 वाली जो अभी बाइक आ रही है हीरो में, सुपर स्प्लेंडर, ग्लैमर, ये जितने भी मॉडल है, एक भी बाइक गलत नहीं होती है हीरो की, ठीक है। तो हमारे ख्याल से बहुत ही अच्छा है। इंजन के साथ साथ बाहरी पार्ट भी हम लोग देखते हैं वो बहुत ज़्यादा मजबूत होती है, इसमें ताकत होती है। और इस बाइक में अब माइलेज भी दिया गया है पहले से। इस इंजन को अगर देखा जाए तो इंजन को अगर देखेंगे ध्यान से तो ऐसा लगेगा जैसे कि जो हीरो की पहले अचीवर बाइक आती थी जस्ट उसी के तरह इसका इंजन देखने में लगता है, लेकिन असल में वैसा है नहीं। इसका इंजन पूरा मॉडिफाई किया गया, पूरा अलग कर दिया गया है इंजन। जितने भी बाइक आ रही है हीरो स्प्लेंडर पे स्प्लेंडर और HF डिलक्स के बाद जितने भी बाइक आ रही है वो सभी की इंजन चेंज कर दी गई है, पहले से और भी बेहतर हो चुका है इंजन। और बॉडी भी देखा जाए दोस्तों तो बॉडी भी एक तरफ से इतना भी बेकार नहीं लग रहा है जितना लगना चाहिए। हर तरफ से दोस्तों अगर बॉडी देखा जाए तो बहुत ही मस्त है। वाइजर, मडगार्ड, टैंकी, पूरा पीछे से लेकर अगर आगे तक देखेंगे तो हर तरफ से दोस्तों ये हमें सही नज़र आता है, सही देखने में लगता है।
तो यहाँ पे हमें कोई भी दिक्कत, कोई भी समस्या हमें देखने को नहीं मिलती। इसकी जो सस्पेंसन है, पीछे का जो शॉकर है, ये भी हमें पहले जैसा मिल जाता है, और भी टायर वगैरह हर चीज़ तो पहले जैसा मिल जाता है। बाकी मैंने और भी चीज़ें अंदर में नहीं देखा है खोल कर कि क्या क्या चीज़ें अंदर में बदलाव की गई हैं। जो भी है दोस्तों, इसका जो मॉडल है हमें तो बहुत ही पसंद आया सच में। इसका सीट भी देख सकते हैं कितना लंबा है। इसमें एक ड्राइवर बैठ के, पीछे 2 लेडीज़ भी अगर बैठाना चाहे तो आराम से बैठ सकते हैं, इसमें कोई मुश्किल नहीं। इन्हीं में से अगर दूसरे बाइक की बात किया जाए दोस्तों, तो इसका सीट बहुत ही छोटा होता है, और ग्लैमर से भी हमें ज़्यादा बेस्ट इसका सीट हमें देखने को मिला। और इसकी जो टंकी की जो ये डिज़ाइन है यहाँ पे, अगर आप चाहे 4 जेंट्स भी अगर बैठाना चाहे मुश्किल में कहीं भी, तो आप आराम से बैठ सकते हैं। ड्राइवर यहाँ बैठ सकता है। किसी किसी का क्या होता है कि टंकी उतना उठा हुआ होता है, तो हम यहाँ से आगे नहीं जा सकते हैं। लेकिन इसका जिस तरीके से ढाल बनाई हुई है इस टंकी की, तो हमारे ख्याल से ये बहुत ही बेस्ट है। लंबा सीट है और भगाने में भी कोई दिक्कत नहीं है, और इसकी माइलेज भी सही देगी आपको। यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ, यहाँ पे साइड स्टैंड का लाइट दिया हुआ है, इंडिकेटर का दिया हुआ है, माल फंक्शन लाइट दिया हुआ है, न्यूट्रल लाइट दिया हुआ है, और साथ में i3s मिल जाती है। बस एक कमी रह गई है कि यहाँ पे जिस तरीके से होंडा वाले सभी बाइक्स में दे रहे हैं इस जगह स्विच ऑन ऑफ करने के लिए, वो चीज़ें अगर दे देते इसके बाद, इससे अच्छा वही चीज़ें दे देते तो हमारे ख्याल से वो सही रहता। ये हमारे लिए उतना मायने नहीं रखता है ये चीज़ें, ठीक है। तो बस दोस्तों, हमें इतना ही बताना था। ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके बताएं। पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करें।